As we are discussed in previous videos, generally whole C syllabus में three categories में divide किया है, like theoretical portions, objectives and programs. Next means, in previous videos we are discussing much more about theory of operators, then some practical examples of arithmetic and increment decrement operators. Now next on how to make a programs or which types of problems can be solved by using arithmetic operators. Means just अभी मैं जितने भी program आपको show कर रहा हूँ, सभी programs होंगे based on arithmetic operators. Means arithmetic operators का use करके किस types का problem solve करना possible है. Before creating any programs, we are discussing basic theory of programs or basic definitions, not a technical, and creating some program. Initially starting करेंगे from addition programs. means मैं starting में programs को create करने के कुछ steps explain करूँगा. अगर आप कोई भी problem solve करोगे, सारे के सारे programs same steps और same manners में create करेंगे. First of all, what is the mean by program? Program is nothing but it is a solution of an problem. It is a solution of a problem in computerized way or in technical way. अगर आप कोई भी problem computers के form में technically solve करना चाहते हो, then इस case में use करेंगे some programs. Program is nothing but it is a set of related instructions which is written by following some programming language or by following syntaxes of programming language. It is used to solve a given problem. Here problem is nothing but problem is some requirements like performing additions, subtractions, multiplications, divisions, same as at banking level, withdrawal some amounts, depositing amounts, checking available balance, like that. This is the problem of a user. This problem can be solved in computerized way or technical way. Then initially basic programs start with सबसे पहले steps show कर रहा हूँ इसके. What are the steps for creating any programs? किसी भी programs को create करने के लिए generally four steps follow करेंगे. Programs का type कुछ भी हो, any way और any types. Any type means like check the given number is prime number or not, or check the given number is Armstrong or not, or generating Fibonacci series, arranging elements of the array, like that. Means सभी programs को solve करने के लिए common steps use करोगे. There are four steps. सारे steps में one by one discuss कर रहा हूँ. Means सारे के सारे program throughout this steps perform करेंगे. इसे generally आपके mind में mainly problem क्या रहता है, programs का starting कहाँ से करना है, logics को किस type से arrange करना है, इस initially पता ही नहीं रहता है कहाँ से starting करें, initialization. Just इस case में steps बता रहा हूँ, इन steps को follow करोगे आपका problem automatically solve हो जाएगा. First step means step 4, steps of creating a program. Means किसी भी program को create करने के लिए 4 steps provide कर रहा हूँ. First step, declaring all required variables. Declaring all required variables. Declaring all required variables. Required variables means suppose that अगर addition operation perform करें तो addition के केस में required क्या होंगे, some variables. Variables से generally required variables में three के purposes के different different purpose के basis पर variables को three categories के basis पर identify करो. Means कुछ नहीं है कि कैसे identify करो total कितने variables required. Generally variables की बात करें तो variables को use करने का purpose क्या रहता है, storing some data or value or input or output value. Generally variables three purpose से define करोगे, storing some inputs, calculating results and storing some results after calculations, or some processing variables or some iterating variables. Like अगर आप loops use करें तो loops के केस में use किया जाता है, like i equals to 0, i less than n, something i plus plus. Here i is iterative variable because i के अंदर ना ही कोई input store हो रहा है ना ही outputs. तो इस केस में पर्पज के डिफरेंट डिफरेंट पर्पज के बेसिस पर मैं वेरिएबल्स को थ्री कैटेगरी में डिफाइन कर रहा हूँ. मीन सबसे पहले आप आइडेंटिफाई करोगे किस टाइप का प्रॉब्लम सॉल्व करो, इस प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग थ्री टाइप्स के वेरिएबल्स एनालाइज करें. फर्स्ट वन
रिक्वायर्ड इनपुट वेरिएबल्स मीन्स प्रोग्राम के रिस्पेक्ट में टोटल आपको इनपुट्स कितने रिक्वायर्ड हैं, रिक्वायर्ड आउटपुट वेरिएबल्स, आउटपुट वेरिएबल मीन्स किस टाइप के रिजल्ट से स्टोर कराना है, रिजल्ट्स को स्टोर कराने के लिए भी रिक्वायर्ड क्या हुआ, समथिंग आउटपुट वेरिएबल्स और सम अदर एक्स्ट्रा वेरिएबल्स लाइक प्रोसेसिंग वेरिएबल्स और हेल्पर वेरिएबल्स, इट इज हेल्पर टू द इनपुट्स और आउटपुट्स, थ्री टाइप्स के वेरिएबल्स क्रिएट करेंगे लाइक अ इटरेटिव मीन्स जितने भी एक्स्ट्रा वेरिएबल्स क्रिएट करेंगे लाइक अ टेम्पररी। जनरली जब आप स्वैपिंग परफॉर्म करते हो स्वैपिंग के केस में टू नंबर्स एज आ इनपुट्स रिक्वायर्ड होंगे, लेकिन इनको स्वैप करने के लिए रिक्वायर्ड किया सम एक्स्ट्रा वेरिएबल एज टेम्प, देयरफॉर दिस एक्स्ट्रा वेरिएबल इज कंसीडर्ड एज अ हेल्पर वेरिएबल्स। नेक्स्ट स्टेप वेरिएबल्स डिक्लेरेशंस के बाद जस्ट सेकेंड स्टेप क्या होगा प्रोग्राम्स को क्रिएट करने का, सेकेंड वन इज अ रीडिंग इनपुट्स फ्रॉम अ सिस्टम और टेकिंग इनपुट डेटा फ्रॉम अ सिस्टम, मीन्स विदाउट इनपुट कोई भी ऑपरेशंस कंटिन्यू करना पॉसिबल नहीं। फॉर एग्जाम्पल अगर एटीएम मशीन के रिस्पेक्ट में बात करें तो एटीएम मशीन के रिस्पेक्ट में रिक्वायर्ड क्या हुआ, सम इनपुट्स एज अ इंसर्टिंग कार्ड इज ऑल्सो कम्स अंडर एज अ इनपुट प्रोसेस, सेम एज एंट्रिंग पिन कोड नंबर और एंट्रिंग रिक्वेस्टेड अमाउंट, दीज ऑल थिंग्स आर कंसिडर्ड एज इनपुट टू द सिस्टम और इनपुट टू द प्रोग्राम्स। तो सी के केस में इनपुट्स क्या होंगे, इनपुट्स मीन्स इनिशियल वैल्यूज टू कंटिन्यू दिस प्रोसेस और टू कंटिन्यू दिस प्रोग्राम, तो इनिशियली नंबर ऑफ वेरिएबल्स इनपुट्स रीड करोगे बाय यूजिंग स्कैनर फंक्शन। सी के अंदर इनपुट्स को रीड करने के लिए मोस्ट ऑफ केसेस में यूज करेंगे स्कैनर फंक्शन, प्लस जो भी इनपुट होगा इनपुट किसके रिस्पेक्ट में रिक्वायर्ड होगा, रीडिंग इनपुट्स बाय यूजिंग स्कैनर एंड स्टोरिंग इनसाइड इनपुट वेरिएबल्स। तो सेकंड स्टेप क्या है, रीडिंग इनपुट्स यूजिंग स्कैनर, रीडिंग इनपुट डेटा और रिक्वायर्ड इनपुट डेटा यूजिंग स्कैनर एंड स्टोरिंग इनसाइट एंड स्टोरिंग इनसाइट विच वेरिएबल्स, इनपुट वेरिएबल्स एंड स्टोरिंग इनसाइट इनपुट वेरिएबल्स, सेकेंड स्टेप विल बी कंप्लीटेड। नेक्स्ट वन थर्ड स्टेप, व्हाट इज द थर्ड प्रोसेस ऑफ क्रिएटिंग अ प्रोग्राम, मीन्स इनपुट एक्सेप्ट करने के जस्ट बाद अप्लाई क्या करेंगे, सम प्रोसेसिंग लॉजिक्स फॉर जनरेटिंग अ रिजल्ट्स। व्हाट इज मीन बाय प्रोसेसिंग लॉजिक, इट इज नॉट अ फिक्स्ड रूल। प्रोसेसिंग लॉजिक के रिस्पेक्ट में बात करें, प्रोसेसिंग लॉजिक प्रॉब्लम टू प्रॉब्लम डिपेंड करेंगे, अगर आप फैक्टोरियल नंबर जनरेट कर रहे हैं तो फैक्टोरियल के केस में डिफरेंट लॉजिक्स होंगे, सेम एज आर्मस्ट्रांग नंबर या पैलिंड्रोम नंबर चेक करना है इसके लिए डिफरेंट लॉजिक्स अप्लाई करो, एडिशन के केस में डिफरेंट लॉजिक्स होंगे, सब्ट्रैक्शन के केस में डिफरेंट लॉजिक्स होंगे, दिस लॉजिक्स डिपेंड्स अपॉन प्रोग्राम टू प्रोग्राम। थर्ड स्टेप में अप्लाई क्या करेंगे, बेस्ड ऑन प्रोग्राम टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम परफॉर्मिंग और अप्लाइंग कैलकुलेशन और लॉजिक्स। नेक्स्ट वन अप्लाइंग कैलकुलेशन लॉजिक्स, अप्लाइंग लॉजिक्स एंड जनरेटिंग रिजल्ट्स, एंड जनरेटिंग रिजल्ट्स प्लस ए प्रोसेसिंग लॉजिक्स अप्लाई किसके लिए करेंगे, फॉर इनपुट डेटा। लॉजिक्स ऑलवेज किसके रिस्पेक्ट में अप्लाई करो, ऑलवेज अपॉन अ इनपुट डेटा। फॉर एग्जांपल अगर आप बैलेंस विड्रॉल कर रहे हो तो बैलेंस विड्रॉल करने के इसमें कितना अमाउंट विड्रॉल हुआ डिपेंड्स अपॉन यूजर इनपुट्स। अगर आपने 500 एंटर किया तो इसके इसमें अमाउंट कितना विड्रॉल हुआ 500, मीन्स ये इनपुट लॉजिक्स सॉरी प्रोसेसिंग लॉजिक्स अप्लाई किसके लिए करो, अप्लाइंग फॉर इनपुट डेटा एंड जनरेटिंग रिजल्ट्स। आफ्टर जनरेटिंग रिजल्ट दिस रिजल्ट्स विल बी स्टोर्ड इनसाइड आउटपुट वेरिएबल्स। रिजल्ट्स किसमें स्टोर कराओगे, ऑलवेज इनसाइड आउटपुट वेरिएबल, रिजल्ट्स आर स्टोर्ड इनसाइड आउटपुट वेरिएबल्स। अप्लाइंग लॉजिक्स एंड जनरेटिंग रिजल्ट्स, रिजल्ट जनरेट करने का फाइनल स्टेप क्या रहेगा, डिस्प्लेइंग रिजल्ट्स, लास्ट स्टेप ऑफ द प्रोग्राम। इस केस में सबसे इंपॉर्टेंट और लॉजिकल थिंग क्या है, थर्ड स्टेप मीन्स अप्लाइंग लॉजिक्स, बिकॉज लॉजिक्स डिपेंड्स अपॉन अ प्रॉब्लम टू प्रॉब्लम। फाइनल स्टेप क्या रहेगा, डिस्प्लेइंग रिजल्ट्स, डिस्प्लेइंग रिजल्ट्स।
displaying results using which? Using printf function. Using printf functions. These are steps for creating any C program. Most important case regarding creating a C program. इस सारे स्टेप्स वन बाय वन ऑब्जर्व करोगे प्रोग्रामिंग के रिस्पेक्ट में या लॉजिकल थिंकिंग के रिस्पेक्ट में बात करें आप जितना ज़्यादा एनालिसिस करोगे उतने ही अच्छे लॉजिक्स बिल्डअप करना पॉसिबल है, फास्टली डेवलप करना पॉसिबल है. इनिशियली अगर आप बिगनर्स हो तो उस केस में लॉजिक्स को बिल्डअप करने की बेस्ट वे क्या होगा, सबसे पहले प्रोग्राम्स में जितने ही प्रोग्राम आपको सॉल्व करा रहा हूँ उन प्रोग्राम्स को पहले देख कर सॉल्व करने के लिए ट्राई करो, उसका खुद से बना कर ट्राई करोगे. प्लस जब तक आपके माइंड में लॉजिक सेट नहीं हो जाते, स्टेप्स क्रिएट नहीं हो जाते, बार बार आप देख देख के प्रोग्राम्स को बार बार राइट करोगे प्लस एनालाइज करोगे और एज अ सिस्टम्स को इवेल्यूएट करोगे. सारे स्टेप्स में जस्ट अभी प्रैक्टिकली एक्सप्लेन करूंगा. मीन्स किसी भी प्रोग्राम को रिस्पेक्ट प्रोग्राम को सॉल्व करने के लिए फोर स्टेप्स मोस्ट इंपॉर्टेंट केस हैं. प्लीज मेक नोट डाउन दिस एंड कंटिन्यूइंग अदर प्रोग्राम्स.